मुझे तो अभी भी बिलीव नहीं हो रहा इन्हें मैंने मीशो से मंगवाया है और इनका प्राइस सुन के तो आपको बिलीव ही नहीं होगा। एंड अगर आप ऐसी यूनिक चीजों के हॉल वीडियोस मिस नहीं करना चाहते तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैंने मीशो से मंगवाई है ये बबल कैंडल। मैंने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था इनकी क्वालिटी इतनी ज्यादा अच्छी होगी। इसमें आपको 2 कैंडल्स रिसीव होती है, एक व्हाइट और एक पेस्टल पिंक। दोनों कैंडल्स का शेप एकदम परफेक्ट है और इनका कलर बहुत ज्यादा प्रिटी है। ये सेंटेड कैंडल्स, इनमें से बहुत ज्यादा अच्छी रोज की फ्रेग्रेंस आ रही थी। कैंडल्स की क्वालिटी बहुत ज्यादा अच्छी है। अगर आपको एस्थेटिक और पिंटरेस्टी चीजें पसंद है तो ये आपके पास होनी ही चाहिए। इनका लिंक आपको मेरे कम्युनिटी पोस्ट पे मिल जाएगा। पार्ट 2 के लिए कमेंट करें।